क्या नाम बताया आपने? हरीश शर्मा। अच्छा शर्मा जी, ये बताइए, जैसे मैं तो फिर भी मानता हूँ आप जल्दी आ गए, कितने टाइम से थी ये बीमारी आपको L4-5S1? ये हो गई 5-6 साल। 5-6 साल से हो गई। और इनका स्पेस जो था 6.6 mm का स्पेस बचा था। आगे जाके बिल्कुल प्रोलैप्स हो जाती, बिल्कुल आपके डिस्क जो है बिल्कुल स्पेस खत्म हो जाता अगर आप और लंबा खींचते इसे, फिर आगे जाके पैरालिसिस में आप चले जाते। और देखिए आप अब तो तुम्हारे यहाँ पेन है नहीं, अब न नहीं है। शोल्डरों में, न पैरों में, नहीं। न घुटनों में। नहीं। तो ये देखिए अब हमारा मकसद ये है अब तुम्हें ठीक करने का। देखिए आप कितने भी अच्छे हैं अपने अपने नज़रिए से, मगर चेहरा तुम्हारा ये उदास है, जो चेहरे पर रौनक होनी चाहिए वो नहीं है अभी। आंखों के घेरे हो रहे हैं, ये घेरे खत्म करने हैं और ये खत्म करना है ये, जब जाके स्वस्थ होंगे आप और आपका वेट रुकना है। ये मेरा वीडियो बनाने का मकसद है, जब जाके आप स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे। क्योंकि आप बैक से तो ठीक हुई, आप सर्वाइकल से तो ठीक हुई, आप पेट से थोड़ी ठीक हुई, आप अपनी आंखें काली हो रही हैं इससे थोड़ी ठीक हुई आप, तो आप इसे भी ठीक होंगे। और जब तक हम ना कहें आपको ट्रीटमेंट नहीं छोड़ना, ठीक है? पता चला कि मैं ठीक होगा और आप मस्त। हाँ, और आप अब 20 दिन आप जितने टाइम बुलाया वो टाइम से नहीं आ रहे हैं, अब आप लॉन्ग टर्म में आ रहे हो। और ये नजरअंदाज नहीं करना है बॉडी को। अब तो बॉडी की वैल्यू भी पता चल गई होगी, बॉडी की वैल्यू क्या है, क्योंकि पहले बहुत परेशानी से गुजरते होंगे तुम्हारे। बहुत 1.5 साल इलाज कराया मैंने इंग्लिश दवाई का, लेकिन कोई ज़्यादा फर्क नहीं हुआ। ठीक। अब यहाँ आप खुश हैं? आप 1 महीने 2 महीने में आराम मिल गया, नेचुरल तरीके से। नेचुरल तरीके। हाँ, मैं आपका हरीश शर्मा। हरीशचंद्र शर्मा जी। आपको L4, L5, L5S1 में दिक्कत थी, कब से ही दिक्कत थी? ये 5-6 साल हो गए। 5 साल थी। तो हमारे यहाँ आपने ट्रीटमेंट कितनी बार लिया? ये चौथी बार है। चौथी बार में ट्रीटमेंट लेने से आपको क्या क्या फर्क पड़ा? काफ़ी आराम, काफ़ी रिलीफ है। कोई हमने इंजेक्शन लगाया आपको? नहीं। कोई हमने आपको दवा खिलाई जो एलोपैथी में? नहीं। आप चल के दिखाइए एक बार। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको? नहीं, कोई खास प्रॉब्लम नहीं। उधर भी चल के दिखाइए, करके ऊपर बैठ के दिखाइए। हमने कोई रोक टोक तो नहीं करी है कि आपको बैठना नहीं है, उठना नहीं है या नहीं, कुछ नहीं करना है। आप सब कुछ करें और आप बिल्कुल ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। देखिए आपकी ये बीमारी अब यहाँ पेन नहीं है, तुम्हारे कमर में पेन नहीं है, घुटनों में नहीं है ना, शोल्डर उसमें नहीं है। आपका ये पेट और आपका वेट और आपके ये काले घेरे और आपका ये चेहरा, ये बिल्कुल ठीक करना है आपको, ठीक है? जब आप स्वस्थ होंगे बिल्कुल, ठीक है? आप फर्स्ट क्लास होंगे, अच्छे होंगे।